मोस्टली जो कफ होता है वो एक्यूट फेज में हमेशा वायरल इन्फेक्शन के कारण होता है। वायरल इन्फेक्शन के कारण जो हम लोगों को कफ मिलता है वो एसोसिएटेड हो सकता है रनिंग नोज से या फिर फीवर से, और उस केस में थकान थोड़ा महसूस कर सकते हैं पेशेंट। ऐसे कंडीशन में कफ को आइडेंटिफाई करने के लिए कुछ डॉक्टरी सलाह लेनी चाहिए और कुछ बेसिक टेस्ट होता है जो कि हम लोगों को करानी चाहिए।